आज मैं बना रही हूँ बच्चों के लिए हेल्दी रेसिपीज जिसमें जो बच्चे हैं वो स्पाइसी फूड खाते नहीं हैं, तो मैंने बोनलेस जो है वो के बगैर इनको मैं छोटे छोटे पीसेस में काट लूँगी। उनके भी मैंने छोटे छोटे पीसेस बना लिए हैं। उनको बनाने के बाद फिर मैंने पानी बॉईल करने के लिए रखा था। पानी बॉईल हो गया है, अब मैं इसमें ये मैं शामिल कर दूँगी। बोटियाँ हमारी हो गई हैं बॉईल, हल्का सा बॉईल करना है, सिर्फ 1 से 2 मिनट तक आप इसे बॉईल करें। अब इसमें मैं शामिल करने लगी हूँ, ये नमक और काली मिर्ची है, इसको आप इसमें शामिल करें। नमक बहुत ज़्यादा है, इसमें आप ऐसे मिक्स करें।